इस्तेमाल मलट्ठी को बारीक पीस छान कर इसका यानी कि सफूफ बना लें आप। फिर इस सफूफ को शहद में मिलाएं और घंटे घंटे बाद थोड़ा थोड़ा यानी कि चाटते रहें, ठीक है। तो ये यानी कि बेहतरीन अ, अम, नुस्खा है, ठीक है। दूसरा नुस्खा है जो आपने लेनी है बादाम की गिरिया, ठीक है। 10 अदद लेनी है। और बादाम आप देसी भी ले सकते हो, देसी ले लें तो सबसे अच्छा है, ठीक है। लेकिन उसमें थोड़े बहुत कड़वे निकल आते हैं, लेकिन आपने मीठे बादाम लेने हैं, लेकिन लेने फिर देसी हैं, ठीक है। अगर फार्मी मिल जाए या अमेरिकन मिल जाए तो वो भी अच्छा है, ठीक है। लेकिन अच्छा जो ज्यादातर है वो देसी ही है। उसके साथ आपने स्याह मिर्च लेनी है 10 अदद, ठीक हो गया। 10 अदद स्याह मिर्च लेनी है। फिर आप